और जो खांसी है उसको भी नहीं रोकना चाहिए। अगर खांसी आ रही होती है, अगर आप उसको कंट्रोल कर लेते हैं तो आपकी सांस फूल सकती है, आपको काम करने में और खाना खाने में अरुचि भी हो सकती है, आपके हार्ट में भी पेन हो सकता है, हार्ट से रिलेटेड रोग भी हो सकते हैं। और सबसे बड़ी बात कि आपको हिचकियां आनी शुरू हो जाएगी अगर आप खांसी रोकते हैं तो। अगर आपको हमारी बताई जानकारी पसंद आई तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें। आपने वीडियो को देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय धन्वंतरी, जय आयुर्वेद।